हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज आप देख रहे हो ये 200 वाट का सब एम्पलीफायर बोर्ड और आपके सामने है ये दो ट्रांसफार्मर। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन है कि जो मेरा चैनल है इसको सब्सक्राइब करो और वीडियो अगर अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन लगा हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। तो वीडियो के बारे में जो है इन्फॉर्मेशन वो ये है कि जो इस बोर्ड को चलाने के लिए ये 200 वाट का बोर्ड है। इस बोर्ड को चलाने के लिए मैं ये दो ट्रांसफार्मर यूज़ क्यों किया हूँ, क्योंकि बता दे रहा हूँ। ये जो ट्रांसफार्मर है ये है 12012, ये ट्रांसफार्मर 12012 और ये जो ट्रांसफार्मर है ये 30030 का है। ये 30030 का है। तो मैंने क्या किया, इसमें एम्पियर है, इसमें वोल्ट है, तो इन दोनों को कंबाइन कर दिया, मिला दिया। इसमें ये एम्पियर देगा, ये वोल्टेज देगा, तो जो आउटपुट निकलेगा बहुत तगड़ा निकलेगा। और मैंने कुछ ऐसे अरेंजमेंट किया है, इसका जो आउटपुट का पिन है इसके एक वायर पे लगा दिया हूँ। उसके बाद इस वाले साइड का जो आउटपुट पिन है मैंने इस वाले से लगा दिया हूँ। जो आउट हो रहा है ये है 45 ये है 45 वोल्ट। उसके बाद ये 45 वोल्ट, ये जीरो होगा, ये वाला जो होगा ये जीरो होगा, ग्राउंड 45 हाँ 0 45 मतलब ये टोटल जो आउटपुट कर रहा है ना वो 90 वोल्ट है टोटल। जो देखे तो 90 वोल्ट के आसपास ये आउटपुट कर रहा है। उसके बाद ये है पावर बैंक। ये जो कैपेसिटर बैंक है इसको मैंने हाथ से ही बनाया है घर में, तो चलो कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसमें लगाया मैंने रेक्टिफायर 3510 का। उसके बाद ये आ रहा है बोर्ड में, ये है देख लो ये कौन सा बोर्ड है, सेलकॉन का है ये बोर्ड, सेलकॉन का 200 वाट वाला बोर्ड है। मैंने इसमें थोड़ा मॉडिफाई किया है, जो कि इसमें जो लगा हुआ है ये वाला ट्रांजिस्टर आप देख रहे हो, ये ट्रांजिस्टर मैंने जो 4373, उसके बाद ये जो 1873 इसको मैंने आउटपुट मतलब ये डबल एमीटर फ्लो वाला सर्किट है, तो उसको मैंने थोड़ा मॉडिफाई किया है। उसके बाद ये ट्रांजिस्टर मैंने DTC 2SC1943 आप देख रहे होंगे, 2SC1943, ये 2SC5200 2SA1943, ये दो ट्रांजिस्टर मैंने यूज़ किया है। उसके बाद ये जो मीटर देख रहे हो आप, ये है स्पीकर में कितना वोल्ट जा रहा है उसका वोल्ट दिखाएगा हमें। जो स्पीकर का जो कनेक्टिंग वायर है लगा हुआ है ये इसमें कनेक्ट है और इसमें कनेक्ट है। और ये जो ब्लूटूथ किट है मैंने इससे इनपुट दिया है, कोई भी BT बोर्ड का मैं यूज़ नहीं किया हूँ इस बोर्ड पे, मतलब समझ रहे हो ना, बेस्ट ट्रबल बोर्ड का कुछ हाई गेन इनपुट देने के लिए इसमें कुछ मैंने अलग से कनेक्शन नहीं किया, जो है मोबाइल से डायरेक्ट जा रहा है मतलब ब्लूटूथ से। तो उतने में ही मैंने एक 15 इंच का, ये आप देख रहे हो, ये 15 इंच का बेस वाला P ऑडियो वाला बेस है, ये P ऑडियो का 15 इंच वाला बेस स्पीकर लगाया मैंने। तो ये 1000 वाट में है, ये जो बुफर है ये 1000 वाट में है, 15 इंच वाला ये P ऑडियो का, ओरिजिनल P ऑडियो। तो उसमें आज हम साउंड टेस्टिंग करेंगे कि विदाउट कोई भी गेन बूस्टर या बेस्ट ट्रबल बोर्ड का यूज़ करके हम सिर्फ जो मोबाइल से इनपुट जा रहा है उस इनपुट से ये कितना वोल्ट इनपुट कर रहा है मतलब आउटपुट कर रहा है वो देखेंगे आज। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी आप देख रहे हो, तो मैं मेरे मोबाइल से प्ले करता हूँ म्यूज़िक, देख लो इसमें तो सिर्फ बेस जाएगा।
देख लो। तो मैंने अभी मैं म्यूज़िक प्ले करता हूँ। हाँ दोस्तों, और एक बात, ये जो मैंने फ़ैन लगाया है मैंने, इसको कूलिंग देने के लिए, जो ठंडा रखने के लिए, हीट हो जा रहा है, इसीलिए मैंने फ़ैन लगाया पीछे से एक एसएमपीएस लेकर। तो डायरेक्ट इधर से आ रहा है, देखो। तो आउटपुट आप देख रहे हो, मतलब 50 प्लस अराउंड जा रहा है। देखो फिर से। अब ये जो बीच बीच में सुन रहे हो ठर्र ठर्र की आवाज़, ये जो इसका जो वॉइस कोइल है, देखो, इसका जो ऊपर नीचे होने का टाइम है वो मैग्नेट से टकरा रहा है। जो वॉइस कोइल होता है मैग्नेट से जाके बजता है, इसलिए ठर्र की आवाज़ आ रही है। देखो।